अस्सलामुअलैकुम फ्रेंड्स, मैं आपका दोस्त, आपका होस्ट शेख शहबाज, आपको बर्थ लेवल शेख शहबाज यूट्यूब चैनल, फेसबुक पेज और टिकटॉक अकाउंट से खुशामदीद कहते हैं। फ्रेंड्स, एक नया पेड़ लगाया तो उसका आज आपके साथ शौक शेयर करेंगे। उम्मीद है आप सब दोस्तों को शौक पसंद आएगा। ये हमारा चैम्पियन पेड़ है, टेडी 10 नंबर, उसका पट्टा। और इसके साथ हमने वो भी अल्हम्दुलिल्लाह चैम्पियंस ब्लड लाइन में से बटेरियन पट्टी उसके साथ अटैच की है। तो उम्मीद है आप सब दोस्तों को शौक पसंद आएगा। फ्रेंड्स, वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर और अपने यूट्यूब चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा सब्सक्राइब कर दिया करें। चलते हैं शौक की। ये माशाल्लाह 10 नंबर पठा। माशाल्लाह माशाल्लाह, बहुत ही रिजल्टेड कबूतर है और बहुत ही रिजल्टेड माँ बाप की आगे से ब्लड लाइन है। माशाल्लाह, ये 10वां पर निकाला है, मैंने इसको ब्रेड में लगा दिया। प्रो में वाइब्रेशन बहुत ज़्यादा माशाल्लाह। और ये माशाल्लाह इसकी तेल, और माशाल्लाह माशाल्लाह इस पट्टे का फुल व्यू। उनको पकड़ा नहीं ना जाता, इस वजह से ये थोड़ा सा डिस्टर्ब हो जाते हैं। तो अब आपके साथ जो फीमेल अटैच की है उसका शौक शेयर कर। फ्रेंड, अभी आपके साथ 10 नंबर पट्टे का शौक शेयर किया गया। और अब आपके साथ जो हमारा चैंपियंस ऑफ द चैंपियन पेयर है, 100 नंबर की पट्टी इसके साथ अटैच की है। जो हमारे दोस्त हमारे साथ कांटेक्ट में हैं, जो बच्चे लेके जाते हैं, जो शौक करते हैं, वो माशाल्लाह इन 100 नंबर कबूतरों से, 10 नंबर टैडियों से अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह की मेहरबानी से बहुत अच्छी तरह बखूबी वाकिफ़ है। तो चलते हैं शौक की तरफ, टाइम से वेस्ट किए बगैर। चला हमारे 100 नंबर पेड़ की पट्टी, बेसिकली ये ओरिजिनल बटेरे कबूतर है। सियालकोट की बहुत ही नायाब ब्रीड है बटेरे। ये उस ब्लड लाइन की पट्टी। ओहो, ये माशाल्लाह मेरे पास अभी ये भी 10वां निकाल रही है, मैंने इसको अटैच कर दिया 10 नंबर पट्टी के साथ। माशाल्लाह, ऊपर की शेप, बगल, इसकी बनावट, माशाल्लाह माशाल्लाह, बा कमाल कबूतर, बा कमाल इनकी परवाज़ें। माशाल्लाह, ये फीमेल का पास फोकस क्लियर हुआ। माशाल्लाह माशाल्लाह, ये इस फीमेल की टेल को पकड़ा नहीं जाता, जिस वजह से ये डिस्टर्ब होते हैं। और माशाल्लाह ये इस फीमेल का फुल व्यू। अब आपके साथ ये पेड़ इकट्ठा छोड़ के इसका शौक शेयर करते हैं। फ्रेंड, माशाल्लाह बहुत ही लाजवाब परफॉर्मेंस वाला पेड़ आपके साथ शौक शेयर किया जा रहा है। माशाल्लाह चैंपियंस ऑफ द चैंपियंस कबूतर है, जिनके पट्टे पट्टियाँ आगे से ब्रीडिंग में लेके आ रहे हैं। उम्मीद है अल्लाह पाक के घर के इंशाल्लाह 2026 के जेठ में इनके काफ़ी बच्चों में से जो इनके बच्चे हैं इंशाल्लाह बाफजले खुदा स्टम्प पे खाएंगे। माशाल्लाह बहुत ही आउट क्लास परफॉर्मेंस वाला पेड़ लगाया। बाकी अल्लाह पाक अपनी मेहरबानी फरमाए। फ्रेंड्स, वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर और अपने यूट्यूब चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा सब्सक्राइब कर दिया करें। मिलते हैं नई वीडियो में, तब तक अपने दोस्त, अपने होस्ट शेख शहबाज उसको इजाज़त दें। अल्लाह हाफिज़।